हेलो जी रहमान भाई, क्या दिखा रहे हैं हमें आज? सर, मैं आपको मुर्गा और मुर्गी दिखा रहा हूँ अपनी। अच्छा, अरे क्या बात है रहमान भाई, असील मुर्गा। जी जी सर, ठीक है, बच्चा है ये अभी। यार दोस्तों, ये शौक चेक करो रहमान भाई का। अच्छा, ये बच्चा है रहमान भाई। जी अभी बच्चा है ये। हाय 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 हाय। तो रहमान भाई, ये सेल करना है? नहीं नहीं सर, ये अपने शौक के लिए रखा हुआ है। अच्छा, अपने शौक के लिए रखा हुआ है। क्या बात है यार। तो दोस्तों, रहमान भाई के साथ जो अभी है, कबूतर भी देखे हैं इसके भाई के, माद भाई के, और रहमान भाई का ये शौक भी देखा है। आपको ये शौक कैसा लगा है? जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ मुझे।